आरआरबी एनडीपीसी टाइपिंग टेस्ट के स्टूडेंट का आरकेसी पे स्वागत है। आज हम लोग कुछ बिंदु पे डिस्कस करना चाह रहे हैं और मैं बताना चाह रहा हूं कि कुछ पॉइंट है जो कि स्टूडेंट के मन में अभी भी सवाल चल रहा है कि कैसे और क्या क्या करना होगा एग्जाम के लिए। तो रेलवे ने ये क्लियर किया है, जो बिंदु यहाँ पे मैं दे रहा हूँ कि वो वार्म अप करवाएंगे, 30 सेकंड का रिलैक्स होगा और उसका फिर 10 मिनट का आपका एक्चुअल टेस्ट होगा। तो ये तो एक हुआ कि इस टेस्ट के लिए। उसका फिर कीबोर्ड और एग्जाम हॉल का प्रेशर कैसा होता है उस पर भी कुछ चर्चा होगा। वर्ड होगा कि ये स्टॉक्स होगा, इस पर भी डिस्कस होगा। परीक्षा हॉल में पास होने के लिए आपको कैसे टाइप करना है, इस पे एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हम डिस्कस करेंगे। आरकेसी पास देन आरआरबी पास, मतलब कि एक पॉइंट है जो कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस पे क्या होगा, क्या वो मैं ऐसा कह रहा हूँ। स्पेशल कैरेक्टर पे बहुत सारा स्टूडेंट बोल रहे हैं कि सर स्पेशल कैरेक्टर भी आएगा क्या, तो उस पर भी मैं कुछ चर्चा करना चाहता हूँ। फिर है कि पैसेज सिंगल पारा में होगा कि मल्टीपल पारा में होगा, ये एक सवाल था। फिर फॉन्ट साइज के बारे में बात था कि फॉन्ट साइज क्या होगा। तो ये सभी बातों का मैं अब इसमें डिटेल्स से बात करता हूँ और दिखाता हूँ आपको कि कैसे क्या होगा और कैसे समझाता हूँ मैं। आप पहले समझिए कि हम लोग जो एग्जाम हॉल में जो रेलवे ने इंस्ट्रक्शन दिया है कि 1 मिनट का आपको वार्म अप है, मतलब उस 1 मिनट में आपको कीबोर्ड चेक कर लेना है। तो कीबोर्ड चेक करने के लिए अगर वो वहाँ पे पैसेज दे रहे हैं कुछ भी, तो ये जरूरी नहीं कि आप वही पैसेज टाइप करें। आप उस दौरान में द क्विक ब्राउन फॉक्स लेजी डॉग एक सेंटेंस को मार के देख लीजिए कि आपका कीबोर्ड में कौन कौन सा की कैसा चल रहा है। अगर बहुत ज़्यादा लग रहा है कि हाँ फॉल्टी है, तब तो हम उसे चेंज करेंगे। अगर नॉर्मल है कि नहीं हो जाएगा, तो चेंज करने के चक्कर में मत जाइएगा, क्योंकि टाइम इतना कम दे रहा है कि आपके उस चेंज करने में वो बहुत प्रॉब्लम होता है। क्योंकि जैसे ही लॉगिन होगा तो सब चीज़ सिस्टमेटिक ऑन हो जाता है कि वो ऑटो सब चलेगा। तो आपको इसको ध्यान देना कि जब आपका वहाँ टाइम स्टार्ट होता है तो आपको सबसे पहले लॉगिन करवाते हैं। लॉगिन में आपका रजिस्ट्रेशन या रोल नंबर पड़ेगा और उसका पासवर्ड डेट ऑफ बर्थ पड़ेगा, फिर लॉगिन होगा। लॉगिन होने के बाद वहाँ पे इंस्ट्रक्शन आता है रेलवे का कि आपको क्या क्या रेलवे इस टेस्ट में देगी, वो सारा इंस्ट्रक्शन आपको पढ़ना है। उस इंस्ट्रक्शन के पढ़ने के बाद ही आपका मॉक रिलैक्स देन 3 मिनट का आपका टेस्ट होगा। तो इस दौरान आपको और क्या सहूलियत है, जो दूसरा पॉइंट हमारा कीबोर्ड और एग्जाम हॉल का प्रेशर। तो कीबोर्ड देखिए बहुत तरह का कंपनी है, एसर है, एचपी है, लेनोवो है, डेल है, प्रोडक्ट है, इंटेक्स है, जेब्रॉन्स है। कीबोर्ड का कमी नहीं है, पर आपका प्रैक्टिस बहुत मायने रखता है। कीबोर्ड नॉर्मल ढंग से मैं अगर बताऊं तो कीबोर्ड 1% आपको प्रॉब्लम करेगा कि आप जिस कीबोर्ड पे अभी टाइप कर रहे हैं और वहां जब कीबोर्ड चेंज होगा तो थोड़ा सा वैरी होगा टाइपिंग करने में, तो वो आपको कंट्रोल करना पड़ेगा। तो वो कंट्रोल तभी होगा जब हम अपने अच्छे तरीके से सोच के बैठेंगे। ये नहीं कि वहां पर गए और कीबोर्ड के बारे में सोचने लगे कि अरे कीबोर्ड पता नहीं कैसा दे रहा है, क्या है। तो इसको आपको अपने आप को कंट्रोल करना पड़ेगा, तभी जाके आपका काम होगा। कीबोर्ड बस वही जो मैंने बोला था क्विक ब्राउन फॉक्स वाला सेंटेंस, उसे मार के चेक कर लीजिएगा कि की आपका कौन कौन सा सही है, ठीक है। माउस देख लेंगे, माउस हमारा सही से फंक्शनिंग कर रहा है कि नहीं, लेफ्ट बटन, क्योंकि माउस का लेफ्ट बटन का बहुत यूज है स्क्रॉल करने के लिए, तो वो हमें देख लेना है। उसके बाद एग्जाम हॉल का प्रेशर। तो देखिए एग्जाम हॉल में प्रेशर होगा। कुछ स्टूडेंट ने बोला कि सर हाथ कांपने लगता है, कब कपानी के मतलब उंगलियां ऑटोमेटिक चलेंगी। तो स्टार्टिंग का 1 मिनट, ये तुम ध्यान से सुनिए, आपको स्टार्टिंग का 1 मिनट बहुत धैर्य के साथ मारना है, क्योंकि वहां पर एग्जाम हॉल में जो हल्ला होगा, साउंड होगा, उसको आपको कंट्रोल करना है खुद से। आपको वहां कोई काम नहीं देगा। आज यहाँ सब हम लोग साथ में हैं, पर उस दिन सबको अलग होना होगा। हर कोई उस दिन एक दूसरे के विपरीत सोचने वाले हैं। आपको कोई वहां सपोर्ट करने वाला नहीं होगा। आपको खुद से अपना मनोबल बूस्टअप करना होगा। और स्टार्टिंग का 1 मिनट एकदम आराम से मारना, अकबकाना नहीं, क्योंकि स्टार्टिंग का 1 मिनट में अगर इधर ज्यादा हुआ तो फिर आप प्रेशर में आ जाएंगे। तो स्टार्टिंग का 1 मिनट एकदम आराम से मारना, कोई दिक्कत नहीं होगा। एग्जाम हॉल में किसी तरह का कोई समस्या होगा, वहाँ इन्विजिलेटर खड़े रहेंगे, वो आपको सपोर्ट करेंगे। पर आपको जो भी करना है खुद को करना है, कोई आपको सपोर्ट उतना नहीं करेगा, क्योंकि वो एग्जाम है। आप सोचेंगे कि हमको ऐसा कॉपरेट कर दे, बहुत मुश्किल होता है। जब सिस्टम का कोई फॉल्ट होगा तभी आपको वो सपोर्ट करेंगे, ऐसे नहीं सपोर्ट करेंगे। तो आपको ये चीज को ध्यान रखना है। बगल में जो लड़का बैठा हुआ है, पास में जो लड़का बैठा हुआ है, आपको उसको कुछ भी नहीं ध्यान देना, ना ही उससे बात करना है। आपको सिर्फ अपने आप पे ध्यान देना है, अपना बनाना है और अपने पैसेज पे माइंड कंसंट्रेट करना है। मैंने जो बोला था बोल बोल कर टाइप करने का, वो काम वहां करना, ताकि आपका लाइन नहीं छूटे। कैरेक्टर टू कैरेक्टर बोलते हुए बोलना ऐसे है कि मुंह से आवाज नहीं निकले, ठीक है। ये एकदम ध्यान दीजिएगा कि आपको एकदम लाइन टू लाइन चलना है।
एक एक लाइन वहाँ कीमती है। अगर एक एरर होगा ना तो एक एरर को सही करने के लिए 10 सही मारना पड़ेगा, इसलिए अपने एरर को कंट्रोल करिएगा, बहुत जरूरी है। उसके बाद तीसरा ऑप्शन है हमारा कि वर्ड की की स्टॉक। तो रेलवे ने ये क्लियर कर दिया कि भाई हम 300 वर्ड देंगे, मिनिमम टाइप वर्ड 300। तो की स्टॉक का बात नहीं है, की स्टॉक वेरी करेगा, किसी फेज में कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है। 3 फेज में हमारा टेस्ट है तो वो स्टॉक्स में वेरी करेंगे, पर वर्ड हमारा फिक्स होगा। परीक्षा हॉल में पास होने के लिए आपको कैसे टाइप करना, तो वो मैंने बता दिया कि आपको अपने आप को संयमित करना है। आपका स्टार्टिंग का 1 मिनट बहुत वैल्यूबल है, प्लस 2-3 लाइन 4 लाइन के बाद एक बार स्क्रीन देख लेना कि मेरा सब चीज़ सही जा रहा है कि नहीं। कैप्सूलॉक कभी मत यूज करना, कैप्सूलॉक अगर कहीं ऑन कर लिए और भूल के अगर ऑफ करना तो बहुत बड़ा दिक्कत होगा। इसलिए कैप्सूलॉक कभी भी नहीं, जब भी कैपिटल करना है शिफ्ट बटन का यूज करना है, ठीक है, एकदम ध्यान रखना, शिफ्ट बटन का प्रयोग होगा, बाकी और किसी तरह का कुछ नहीं। कुछ स्टूडेंट ने बोला कि सर क्या मैं कान में रुई लेकर जा सकता हूँ, नहीं, वो सब चीज वो अलाउ ही नहीं करेंगे। आपको बस नॉर्मल जो आपका एडमिट कार्ड है, आईडी कार्ड है, वो देंगे और आपको अंदर करवाएंगे। इसलिए किसी तरह का एक्स्ट्रा चीज मत सोचिए, आपको जो सोचना है अपना बेस्ट देके सोचना है। आप तो बताते हैं कि मैं सर साउंड लगा लेता हूँ, वो आवाज कर लेता हूँ, ठीक है, आपका साउंड तो वहाँ स्टूडेंट ही दे देगा, आप तो उस ढंग से रेडी हो ही रहे हैं। तो इसलिए टेंशन नहीं लेना है, अपना बेस्ट देने का प्रयोग करना है, ठीक है। उसके बाद मैंने लिखा है कि आरकेसी पास देन आरआरबी पास। आरकेसी पास में तब बोलूंगा जब हमारे हर टेस्ट में आप पास होना शुरू होंगे, एज पर स्टॉक्स एज पर वर्ड्स, क्योंकि दोनों मैंने ऑप्शन दिया है। नीचे रिजल्ट भी देखिए दिख रहा है कि एक स्टॉक्स के हिसाब से है, जो येलो कलर का जो चल रहा है वो एज पर स्टॉक्स है, सामने में दाएं साइड से आपका व्हाइट कलर का है जिसके लास्ट में भी है और इधर भी है। तो मैं अभी स्टॉक्स बेसिस पे पास दिखा रहा हूँ और जल्द ही आज या कल में वर्ड बेसिस पे भी आ जाएगा। तो दोनों मोड पे रहेगा और आपको टारगेट बनाना होगा कि हमको मिनिमम 300 वर्ड टाइप करना ही करना है, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट ये भी बोले कि सर अगर कोई बड़ा वर्ड हो गया तो हम उसको क्या करेंगे। ठीक है, अगर बड़ा वर्ड में आपका कोई गलती हो गया बाई चांस, 2 कैरेक्टर बाद आपका फॉल्ट हो गया, तो आप उसको उस वर्ड को स्किप करेंगे और नेक्स्ट वर्ड को आप टाइप करेंगे स्पेस दे के। ये नहीं कि उसी वर्ड को दोबारा टाइप करेंगे, वो नहीं, स्पेस दिए नेक्स्ट वर्ड को अपना टाइप करना शुरू कर दिए। ईरर को जितना कम से कम प्रयोग करना भाई कि ईरर कम हो, क्योंकि एक ईरर के लिए आपको 10 सही मारना होगा, इसी को ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद है हमारा स्पेशल कैरेक्टर, बहुत सारे, तो ये मैंने आपको दिखाया। यहाँ पे देखिए फर्स्ट टॉपिक कॉमन 2 तरह का दिखता है, एक साइड में और एक ऐसे हल्का सा घुमा हुआ है। तो ये स्पेशल कैरेक्टर है। जो पहला वाला है वो नॉर्मल फर्स्ट टॉपी है, और एक हल्का सा जो घुमा हुआ है तो वहाँ क्या छोटा सा रहेगा तो आपको पता नहीं चलेगा। वैसे रेलवे स्पेशल कैरेक्टर देता नहीं है, बहुत 1% चांस भी है कि दे दे, नहीं देने का चांस है। तो ध्यान रखना है कि ऐसे चीज में आपको ध्यान देना होगा। स्पेशल कैरेक्टर जल्दी नहीं मिलेगा, बहुत कम चांस है, 99.99% नहीं मिलेगा, ठीक है। पैसेज सिंगल होगा कि मल्टीपल होगा, तो देखिए भाई पैसेज अभी तक का जो सीक्वेंस है, जो टेस्ट हुआ, जो स्टूडेंट अभी पैसेज वायरल भी कर रहे हैं 28 अप्रैल का, जिसका जो सीट आया हुआ है, वो जो सीट का जो स्टूडेंट टेस्ट दिया है उसने बताया कि सर वहाँ पैसेज एक सीट में था, कोई भी डिफरेंट अलग अलग नहीं था, बस एक बार जो स्टार्ट हो रहा था माउस से स्क्रॉल करके हम लोग उसको टाइप करते जा रहे थे। पर अगर आपको लगता है कि नहीं सर एक बार मल्टीपल पारा का प्रैक्टिस करवा दिया जाए कैसे होता है, तो आप इस जगह पर मैं एक आपको ये बता रहा हूं कि आप इस वीडियो को लाइक करिए और इस वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, और मैं जल्द ही आपके इस गिरवांश को लेके एक टेस्ट करवाऊंगा, ज्यादा नहीं 1 या 2 टेस्ट करवाऊंगा जिसमें मल्टीपल पारा होगा। मैं चाहता हूं कि आपको किसी भी तरह से ये कमी नहीं हो कि सर आपने मुझे वो प्रैक्टिस नहीं करवाया, हम तो ऐसे थे, हम ऐसे फंस गए। हम पूरा प्रयास करेंगे कि आपको वो भी पैराग्राफ का जो चेंज करने का है वो मैं प्रैक्टिस आपको करवा दूंगा, पैराग्राफ मल्टीपल वाला भी और सिंगल का तो हम लोग कर ही रहे हैं, तो उसके लिए टेंशन नहीं लेना है। और हम लोग बहुत जल्द ही हर तरह से रेडी हैं, और जैसा भी एग्जाम लेगा हम लोग अपना बेहतर से बेहतर वहाँ करने का प्रयास करेंगे, ठीक है। अपना जो भी आपको लगता है कि हाँ हमें कोई कमी लग रहा है तो आप उसको अपने हिसाब से क्लियर कीजिए, क्योंकि जो भी करना है आपको करना है। मैं तो बस एक जरिया बना हूँ, आपसे जुड़ा हूँ, और आज जुड़ के आपका साथ मिल रहा है और हम लोग साथ में अपना टेस्ट को करवा रहे हैं। फिर तो आपको ही ये सारा चीज निकालना है और अपना बेहतर करना है ताकि आपका अच्छे से अच्छा एग्जाम जा सके, ठीक है।
कोई भी डाउट होगा आपको तो आप टेलीग्राम में जब मैसेज करता मैं खोलता हूं तो उस समय आप ये कीजिएगा, ठीक है। अभी मैं आपको फॉन्ट साइज के बारे में भी बता देता हूं। देखिए फॉन्ट साइज एकदम क्लियर है कि आपको ये एकदम क्लियर लिख रहा है कि फॉन्ट फेस साइज 12 और नीचे फिर एक 14। तो हिंदी इंग्लिश का जो है फॉन्ट साइज का जो डिफरेंस वो क्लियर लिखे हुए हैं। आपको ये एकदम जान के रखिए कि वहाँ पे उतना फॉन्ट के लिए मायने नहीं रखता है। अगर इंटरफेस आपका सेम है और सारा चीज़ अगर है छोटा रहता है तो आपको तो माइंड कंसंट्रेट करना पड़ेगा पैसेज पे, तभी जाके आपका काम बनेगा, ठीक है। तो आपको अपना बेस्ट देने का प्रयास करना है। और कल हम लोग एक मैराथन टेस्ट भी करवाने जा रहे हैं, उसका भी मैं आपको बता दूंगा। ये देखिए अभी एक हम आपको दिखा रहे हैं पैराग्राफ जो टूटा हुआ मल्टीपल पैरा वाला, कि कैसे टूटता है बीच में। ऐसा पैराग्राफ का ही सभी लोग इमेज दे रहे हैं, पर एक्चुअल टेस्ट में ऐसा तो हुआ भी नहीं था जब वहाँ स्क्रीन पे आया था। पर कोई बात नहीं, हम लोग करेंगे। ये देखिए एक स्पेशल करेक्टर का इमेज है कि ये स्पेशल करेक्टर था, बस ठीक है। तो इसी के साथ हम लोग इस वीडियो को अब लास्ट करते हैं। और जो भी आपका डाउट हमारे टेलीग्राम में आया था मैंने उससे आपको यहाँ पे क्लियर कर दिया है। और इसके अलावा भी आपको कोई कंफ्यूजन है तो उसको आपको देखिए कुछ समझना पड़ेगा, क्योंकि सारी बात मैंने आपका यहाँ जिक्र कर दिया कि एग्जाम हॉल में आपको कैसे क्या होगा और इसको अपना बेहतर करना है। तो ठीक है, इसी के हिसाब से हम लोग इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। और आपको ये अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक जरूर करना, क्योंकि लाइक ही एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है जिससे कि मैं आपके लिए कुछ और एक्स्ट्रा सोचूंगा। और कल मैराथन टेस्ट है हमारे साइट पर और आपको रेडी रहना होगा। टाइम के बारे में टेलीग्राम ग्रुप में बता दिया जाएगा। कल सुबह में 9 से 12 और शाम में 2 से 5 ये बैच में हमारा मैराथन टेस्ट होगा और कंटिन्यूस चलेगा। हर 15 मिनट के बाद एक टेस्ट, हर 15 मिनट के बाद एक टेस्ट। तो उसका सारा डिटेल्स मैं दे दूंगा। और इसी के साथ हम लोग यहाँ इस वीडियो को एंड करके अपना प्रोग्राम को शेड्यूल करते हैं और कल मिलेंगे हम लोग, ठीक है। ओके, थैंक यू, बाय बाय।